ये मुझे अपने पास आने दे रही है तो काफ़ी बढ़िया बात है, ये उड़ नहीं रही है। Hey guys, welcome back to my channel. मैं रॉइंग द रेंज आपका स्वागत करता हूँ। होपफुली आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आपने सही गेस करा है, मैं बिल्कुल फॉरेस्ट के बाहर हूँ इस समय। और आज काफ़ी ठंड हो रही है, पूरे दिन बारिश हुई। आप देख सकते हैं कि मैंने काफ़ी थिक जैकेट पहन रखी है। आज मैं आया हूँ जंगल आपको ऑस्ट्रेलिया की बर्ड्स दिखाने। तो ये वीडियो बर्ड वॉचर्स के लिए है, ऑस्ट्रेलिया की कॉमन बर्ड्स। तो प्लीज़ आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हम चलते हैं और ढूंढते हैं इन खूबसूरत बर्ड्स को। तो देखते रहिए। टेक यू ऑल द बेस्ट। तो आप ये लोग देख सकते हैं, ये नेशनल पार्क का एंट्रेंस है और ये इस तरफ सारा सिविलियन एरिया है, यहाँ किसी का घर है और काफ़ी अच्छा मौसम हो रहा है आज। अब यहाँ रोड देखिए, आपको दिख रहा होगा कि बारिश हुई थी, सड़कें गीली हैं। और ये साइड में घर है, ये मुझे काफ़ी पसंद है। यहाँ चिमनी है और चिमनी से जब धुआं निकलता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये ट्रैक हमें लेके जाएगी जंगल की तरफ। होपफुली बारिश ना हो, थोड़ी बूंदाबांदी हो रही है। अगर बारिश होगी तो सारा प्लान ख़राब हो जाएगा, मैं कोई बर्ड देख नहीं पाऊँगा। ये कॉकटेल की आवाज़ है, इसको मैंने बहुत बार दिखा रखा है, लेकिन अगर ये दिखेगी मुझे मैं आपको ज़रूर दिखाऊँगा पास से। काफ़ी बढ़िया मौसम है, चाय और पकौड़े खाने का मौसम है, लेकिन मैं बाहर जंगल में निकला हूँ क्योंकि मुझे बहुत मज़ा आता है ये चीज़ करने में। तो जो मैंने पहली बर्ड देखी है ये एक मैगपाई है, ऑस्ट्रेलियन मैगपाई। ये बर्ड सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में मिलती है, काफ़ी कॉमन है। ये बैकयार्ड्स में मिलती है। इसके बारे में और मैं आपको ज़्यादा क्या बताऊँ। ये बहुत ही सॉन्ग बर्ड है, ये गाने गाती है, खासकर सुबह जब उठता हूँ मैं इनके गाने सुनता हूँ। लेकिन हम इसके बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि ये वाइल्ड बर्ड नहीं, एक तरह से ये लोकल हाउस बर्ड हो सकती है। अब यहाँ से व्यू देखिए, ये पूरा सिटी का व्यू है, मैं जूम करता हूँ, काफ़ी खूबसूरत। ये जो आप नीचे ग्रीन कलर का ग्राउंड देख रहे हैं, यहाँ कैंगरूस होते हैं और उसके पीछे लेक भी है एक, उस लेक का नाम सिल्वर लेक है। काफ़ी बढ़िया जगह है वो। लेकिन हम चलते हैं फॉरेस्ट की तरफ। ये मैगपाइज यहाँ पर भी है। तो अभी मैंने अपनी सेकंड बर्ड देखी है, ये लाफिंग कुकाबरा है और ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट किंगफिशर बर्ड है, सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में मिलती है। हम देखते हैं इसको। थोड़ी बारिश शुरू हो गई है तो लाफिंग कुकाबरा को मैंने स्पॉट किया है। वो एक्चुअली पेड़ पे नहीं है, यहीं ग्राउंड पे बैठी है, देख सकते हैं इसको। मैं इसके पास आऊँगा तो उड़ जाएगी, देखिए पास आता हूँ इसके। ये मीडियम साइज़ है इस समय, ये काफ़ी बड़ी भी हो सकती है लेकिन ये मीडियम साइज़ है। इसको देख सकते हैं आप। ये स्नेक्स खाती है, वर्म्स खाती है, ये खानी वो बर्ड है और ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट किंगफिशर बर्ड है। इंडिया में हमने देखा किंगफिशर बर्ड को काफ़ी छोटी होती हैं, अब इसका साइज़ देखिए, ये काफ़ी बड़ी है। मैंने जूम नहीं किया अभी। शाम का मौसम है, बर्ड वॉचर्स के लिए ये बहुत ही बढ़िया जगह है। मैं हल्का किसके पास जा रहा हूँ, इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ, देखिए कैसे खा रही है। मैं इस पर जूम करता हूँ। और ये मुझे अपने पास आने दे रही है तो काफ़ी बढ़िया बात है, ये उड़ नहीं रही है। तो ऑस्ट्रेलिया में इनकी 5 स्पीशीज़ है। ये लाफिंग कुकाबरा है और ये सबसे बड़ी होती है उन 5 स्पीशीज़ में। अब इनके विंग्स में एक ब्लूइश कलर देख सकते हैं, वो इनका एक ट्रेडमार्क है। इसकी बीक ऑलमोस्ट 4 इंच लंबी होती है और ये जब स्नेक्स पकड़ती है तो इस स्नेक्स को उनकी मुंह के पीछे से पकड़ती है और तब उनको ऊपर लेके चली जाती है हवा में, स्काई में, और फिर उनको नीचे फेंक देती है ताकि वो मर जाएं और उनका मीट और टेंडर हो जाए इनके खाने के लिए। और ये वेनमस स्नेक्स भी खा लेती है, इनको कुछ नहीं फ़र्क पड़ता।
ऑस्ट्रेलिया के स्नेक्स काफ़ी वेनमस भी होते हैं, आपको पता है। देखिए आसपास सारा जंगल है। और शाम हो रही है, शाम का मौसम है। इनकी लाफ बहुत ही आइकॉनिक लाफ है, पूरे ऑस्ट्रेलिया में फेमस है। देखिए ये जा रही है पेड़ पे। मैं एक पेड़ पे इसकी शॉट लेता हूँ, फिर मैं चलता हूँ यहाँ से एक 3rd या 4th बर्ड की खोज में। ये ऊपर यहाँ पर है, शॉट अच्छा नहीं आएगा क्योंकि पीछे से सनलाइट आ रही है। कोई बात नहीं, हम चलते हैं आगे। मैंने अभी कॉकटेल्स को देखा है पेड़ों के बीच, लेकिन वो काफ़ी ऊपर है, मैं इनको रिकॉर्ड नहीं कर पाऊँगा। क्या खूबसूरत शॉट है, एक बहुत सुंदर ट्रैक जा रही है और आसपास बड़े खूबसूरत पेड़ हैं, सनलाइट बीच में से आ रही है। ऐसा लग रहा है कोई मूवी में हूँ मैं। बर्ड वॉचिंग करते करते मुझे अभी कॉल भी दिखा है, बिल्कुल मेरे सामने खड़ा है और मैं इसके पास आऊँगा तो ये भाग जाएगा। मैं जूम करके दिखाता हूँ आपको, ये यहाँ पर है, ये जो ब्लैक सा दिख रहा है ये वो भी है। इनका फेस वाइट कलर का होता है। इनको लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं स्वैम्प वॉलबी, क्योंकि ये स्वैम्पी काइंड ऑफ टेरेन में मिलते हैं जहाँ थोड़ा गीला गीला होता है। देखिए जा रहा है ये, इसके पास चलता हूँ। ये नीचे गया है। कभी ऐसा नहीं होता कि मैं इनकी फ़ोटो ठीक से ले पाऊँ, ये हमेशा भाग जाते हैं, हमेशा भाग जाते हैं। पता नहीं कहाँ पर गया है। स्वैम्प वॉलबी को पीछे करते करते मुझे यहाँ पर अभी एक बर्ड दिखा है। ये तो शायद वॉमट का हो सकता है, लेकिन काफ़ी छोटा है और भर रखा है ये तो, यानी यहाँ कुछ भी नहीं है। पता नहीं वो भी कहाँ गया, काफ़ी बड़ा सा था इसमें। कोई बात नहीं, वहाँ पर है। मेरे मुंह से धुआं निकल रहा है। हम वापस चलते हैं ऊपर। तो आप मेरे पीछे जो देख रहे हैं, ये जो बरो देख रहे हैं, ये कितना का बरो है। वो इसको खोता है एंट्स के लिए, टर्माइट्स के लिए। और मुझको लगता है कि ये वीडियो बर्ड वॉचिंग से हट के जंगल एडवेंचर्स बन रहा है। जंगल के एडवेंचर्स हो रहे हैं आज। बर्ड्स मुझे दिख नहीं रही हैं क्योंकि काफ़ी बारिश हुई थी और ठंड भी हो रही है, तो कॉकटू की आवाज़ सुन सकते हैं हर जगह। हम देखते हैं इस बरो में क्या है। ये भी किडना का काम है, ऑस्ट्रेलियन पॉकीपाइन का काम है। जो किडना होता है और ऑस्ट्रेलियन पॉकीपाइन सेम ही चीज़ है। वो मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आपको मालूम चले कि मैं किस तरह के जानवर के बारे में बोल रहा हूँ। और ये ऊपर से भी किया है इन्होंने, एक बरो यहाँ पर भी है। देखिए ये एंट्स टर्माइट्स खाता है। लास्ट मेरा वीडियो किडना के ऊपर ही था। आप इमेजिन करिए एक दिन में 40,000 एंट्स खा लेता है वो। कितनी भूख लगती होगी उसको। बर्ड्स की आवाज़ आ रही है लेकिन दिख नहीं रही है मुझे, तो वही बारिश में ऐसे ही होता है। तो मेरे सामने दोबारा 2 वॉलबी आए हैं। एक मम्मी आई है, उसका छोटा बच्चा आया है, आपको दिखाता हूँ। और मैं हल्की बात करूँगा क्योंकि वो भाग जाते हैं। आज बिल्कुल बर्ड साइटिंग्स नहीं हो रही हैं, सिर्फ वॉलबी साइटिंग हो रही हैं क्योंकि ठंड का मौसम है। वॉलबी सन में आते हैं बाहर, और शाम का मौसम भी है, शाम का मतलब टाइम भी है। बिल्कुल मेरे सामने है ये 2 वॉलबीज़, देख सकते हैं। एक छोटा बच्चा भी है, मम्मी और छोटा बच्चा साथ में। अब ये छोटा उसके पैक में जा रहा है क्योंकि मार्सुपियल है। ये ऐसे पहली बार हुआ कि मैंने एक मम्मी या बच्चे को साथ में देखा हो।
अगर आप मैं जूम करता हूँ, आप देख सकते हैं एक मम्मी बच्चा साथ में है, उनके पैक में है, तभी ये मार्सुपियल है कि इनके पाउच होता है। देखिए जा रहा है वो, उसके पास में छोटा बच्चा था, चला गया वो, चली गई सॉरी, मैं चला गया क्योंकि वो फीमेल है। मैं थोड़ा उनको फॉलो करता हूँ। चलो कोई बात नहीं, उनको डिस्टर्ब नहीं करता। ये मैंने फर्स्ट टाइम लाइफ में देखा है, एक जोई और एक मम्मी साथ में वाइल्ड में, पहले कभी नहीं देखा मैंने ऐसा। तो कहा शाम हो रही है, अब अंधेरा होने वाला है। मुझको लगता है कि बर्ड्स मुझे दिखेंगे नहीं इस समय, क्योंकि ठंड हो रही है, बारिश का मौसम भी है और इस समय बर्ड्स एकदम मुश्किल होगा। तो मुझे ये वीडियो यहीं ख़त्म करना पड़ेगा। लेकिन मैंने आपको वो भी दिखा दिया जो छोटी मोटी मुझे बर्ड्स दिखी, कोकाबरा दिखा और पैकपायर दिखा, कॉकटूस की आवाज़ सुन सकते हैं आप। तो एक तरह का ये एक दोबारा वाइल्ड एडवेंचर बन गया। बर्ड वॉचिंग ज़्यादा हो नहीं पाई, कोई बात नहीं, लेकिन मज़ा आया काफ़ी। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल लाइक करते रहें, फॉलो करें प्लीज़, और अपने फैमिली के साथ शेयर करें। मैं आपको ऐसे ही खूबसूरत जानवर लेके आता रहूँगा फ्यूचर में भी, तो प्लीज़ आप फॉलो करते रहिए। टेक केयर, ऑल द बेस्ट। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, ऑल द बेस्ट।